होम्योपैथिक ब्रायोनिया रेमेडी के बारे में आज बात करेंगे। होम्योपैथिक ब्रायोनिया रेमेडी एक मैजिक रेमेडी है। 100 नहीं अधिक बीमारी में ब्रायोनिया दवा काम आती है। ज्वाइंट पेन में भी काम आती है, कॉन्स्टिपेशन में काम आती है, कोल्ड एंड कफ, फीवर सभी में काम आती है। 10 गोली 3 बार लेनी होती है। एक 15 दिन 10 दिन के लिए लेनी होती है। अगर क्रॉनिक बीमारी है तो महीना भर दवा खानी पड़ती है। ब्रायोनिया मेडिसिन लिक्विड में अगर लेते हैं तो 3 बूंद 3 बार लेनी होती है, सुबह दोपहर शाम। अगर गोली में अगर हम लेते हैं तो 10 गोली सुबह दोपहर शाम। छोटे बच्चों से लेकर बड़े तक सभी को ये दवाई काम आती है।